क्या आप जानते हैं दुनिया में कुछ ऐसे झरने भी हैं जिन्हें देखकर लोग कहते हैं ये जगह धरती पर नहीं जन्नत में होगी। नंबर 3 पर है प्लिटवाइस वाटरफॉल्स। क्रोएशिया के ये झरने नीले और हरे पानी की कई परतों से बने हैं। यहाँ का पानी इतना साफ है कि नीचे की मछलियां भी साफ दिखाई देती हैं। चारों तरफ जंगल और लकड़ी के रास्ते इस जगह को किसी फेरी टेल जैसा बना देते हैं। नंबर 2 पर है इक्वाजू फॉल्स। यह झरना इतना विशाल है कि इसमें 270 से भी ज्यादा छोटे बड़े वाटरफॉल शामिल हैं। जब इसका पानी तेजी से गिरता है तो उसकी आवाज कई किलोमीटर दूर तक सुनाई देती है। बारिश के मौसम में इसका नजारा और भी खतरनाक और खूबसूरत लगता है। नंबर 1 पर है एंजल फॉल्स। ये दुनिया का सबसे ऊंचा झरना है जिसकी ऊंचाई लगभग 969 मीटर है। इतनी ऊंचाई से गिरता पानी हवा में धुंध बन जाता है जो इसे और भी